अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज इस गाड़ी के बारे में मैं रिव्यू देने जा रहा हूँ, वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। वो पाकिस्तान की एक पॉपुलर एक फ़ेमस कार है। हर दूसरी तीसरी गाड़ी आपको रोड पे वो नज़र आती है। वो है हुंडई की टक्सन। बेसिकली हुंडई ने ये अपनी गाड़ी टक्सन 2020 के अंदर मुतारफ़ कराई थी। इसके अंदर टोटल 3 वेरिएंट्स मुतारफ़ कराए गए थे। पहला एक बेस वेरिएंट था, उसके बाद इसका अपलिफ्ट वेरिएंट एफडब्ल्यूडी जीएलएस स्पोर्ट और एडब्ल्यूडी टॉप ऑफ द लाइन वेरिएंट था। एफडब्ल्यूडी फ्रंट व्हील ड्राइव और एडब्ल्यूडी ऑल व्हील ड्राइव, इसका तो फ़र्क आपको पता ही होगा। अगर कंपनी की थोड़ी हिस्ट्री की बात करें तो 2000 आई थिंक सो या 2001 में दीवान ग्रुप ऑफ कंपनीज़ ने होंडाई को मुतारफ़ कराया था। उन्होंने अपनी सेंट्रो मुतारफ़ कराई जो कि पाकिस्तान में बहुत अरसे तक मकबूल रही। फिर कुछ लॉ पॉलिसीज़ के तहत इन्होंने यहाँ से पैकअप कर लिया। 2016 में निशात ऑफ ग्रुप ऑफ कंपनीज़ ने होंडाई को दोबारा मुतारफ़ करवाया और 2020 में होंडाई ने टक्सन मुतारफ़ करवाई। और कुछ लोगों की मिथ है, कुछ लोगों का एक समय रीज़न है कि ये जो कोरियन बिल्ड क्वालिटी है, जैपनीज़ बिल्ड क्वालिटी से कम्पीट नहीं कर सकती। अगर मेरी अपनी पर्सनल ओपिनियन की बात की जाए, तो मेरे पास दोनों गाड़ियाँ हैं। मुझे तो कोरियन की बिल्ड क्वालिटी एज़ कम्पेयर टू जैपनीज़ की बिल्ड क्वालिटी से कई दर्जे बेटर लगी। तो आज इस गाड़ी का मैं जो रिव्यू करने जा रहा हूँ, वो है होंडा टक्सन 2024 मॉडल एफडब्ल्यूडी जीएलएस स्पोर्ट। तो सबसे पहले मैं इसके एक्सटीरियर लुक में फ्रंट को डिस्कस करूँगा। अगर हम फ्रंट की तरफ आते हैं तो सबसे पहले हमें नज़र आती हैं इसकी बिग हेडलाइट्स। बिग हेडलाइट्स में जो इसके रनिंग लैंप्स हैं ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत हैं। उसके बाद ये इसकी डीआरएल्स हैं जो रात को बड़ी खूबसूरत लगती हैं। उसके बाद ये आती है इसकी कॉर्निंग लाइट। कॉर्निंग लाइट ये है कि अगर आप इन दी केस रात को ड्राइव कर रहे हैं और मोड़ आ गया है और आपका व्यू नहीं क्लियर, तो ये कॉर्निंग लाइट ऑन हो जाती है जो कि ड्राइवर के लिए बहुत बेनिफिशियल है और ये किया में भी फीचर नहीं दिया गया। और उसके थोड़ा सा नीचे आएँ तो ये हमें मिलते हैं फॉग लैंप जो कि हैलोजन में है और इनका डिज़ाइन बहुत खूबसूरत है जो कि गाड़ी की लुक को और इन्हेंस करता है। उसमें जो ब्लैक पियानो का इस्तेमाल हुआ हुआ है ये गाड़ी की लुक को और अग्रेसिव दिखाता है। अगर इसके हम मज़ीद फ्रंट की बात करें तो ये इसकी फ्रंट ग्रिल है जो कि बिल्कुल सिंपल है, जो कि क्रोम में दी गई है। और ये है गाड़ी का फ्रंट व्यू। अगर हम इसके साइड की तरफ आते हैं तो साइड पर हमें इसके 18 इंच के कुमो के रिम मिलते हैं जो कि 2020 में रिम्स की शेप और थी और उन्होंने 2022 के बाद रिम्स की शेप चेंज कर दी है जो कि बहुत ज़्यादा गाड़ी को अग्रेसिव और बोल्ड लुक देती है। उसके बाद अगर इसके साइड कलर्स की बात की जाए, जो इसका प्लास्टिक है, इसकी क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। और इसके अगर साइड मिरर की बात की जाए तो साइड मिरर में इन्होंने एक एलईडी लाइट दी हुई है जो कि गाड़ी ऑन ऑफ करने पर ऑन होती है, जो कि गाड़ी को बहुत अच्छी लुक देती है। उसके बाद इसके जो डोर हैंडल हैं वो क्रोम के हैं। उसके अंदर ऑटो सेंसिंग भी दिया गया है कि गाड़ी आप यहाँ से भी लॉक अनलॉक कर सकते हैं। उसके बाद अगर इसकी साइड प्रोफाइल की बात की जाए तो ये एक कैरेक्टर लाइन जा रही है जो कि गाड़ी को बहुत एग्रेसिव लुक देती है। और ऑल ओवर अगर देखा जाए तो साइड प्रोफाइल इसकी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त और एक बल्कि लुक देती है। गाड़ी की छत की बात की जाए, सबसे पहले जो चीज़ मुझे नज़र आती है ये है ब्लैक कलर की लाइन, क्योंकि ये गाड़ी को बहुत ज़्यादा एक स्पोर्टी लुक देती है। और गाड़ी की छत आपको ब्लैक में मिलेगी, चाहे आप जो मर्ज़ी कलर परचेज़ कर लें, और इसका शार्प में टीना भी बहुत खूबसूरत लगता है। और अगर इसकी हम बैक की बात करें तो बैक इसकी बहुत ज़्यादा बल्की है जो कि गाड़ी को बहुत ज़्यादा एक बल्की लुक दिखाती है। उसके बाद जो सबसे पहली चीज़ मुझे नज़र आती है इसकी हेडलाइट्स, जो मुझे ठीक ही लगी। उसके बाद इन्होंने जो रेड कलर के रिफ्लेक्टर्स दिए हुए हैं ये गाड़ी की ब्यूटी में और गाड़ी की खूबसूरती में बहुत इजाफा करते हैं। उसके बाद ये एज़ यूजुअल होंडा की बैजिंग है और ये टुक्सन वालों की बैजिंग है एक। उसके बाद जो तीसरी चीज़ मुझे नज़र आ रही है वो है वाइपर, जो कि एक बेसिक नीड है गाड़ी की। अगर इन दी केस बारिश होती है तो पीछे से व्यू अक्सर ख़राब हो जाता है, एक धुंध आ जाती है, तो वाइपर की वजह से धुंध नहीं आती, जो कि ड्राइवर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। और ये इसकी कंप्लीट बैक लुक की बात की जाए तो सबसे पहले इंटीरियर में इसकी लेदर स्टिचिंग में आपको स्टीयरिंग मिलता है, हुंडई की मोनोग्राम मिल जाता है। राइट साइड पे क्रूज़ कंट्रोल के फीचर्स मिलते हैं जो कि सिंपल है, ना ही के अडैप्टिव। और लेफ्ट साइड पे आपको वॉल्यूम अप डाउन कॉल के सारे कंट्रोल करने के फीचर्स मिलते हैं। उसके बाद अगर स्पीडोमीटर की बात की जाए तो स्पीडोमीटर थोड़ा सा आज की जनरेशन के हिसाब से ओल्ड है, इनको डिजिटल देना चाहिए था। इसमें आपको हेडलाइट्स के 4 मोड शो होते हैं, ये देखें। और आपको ट्रिप मीटर एवरेज वगैरह सही नज़र आती है मीटर में। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने पियानो का इस्तेमाल किया हुआ है, ब्लैक पियानो का, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लुक देता है गाड़ी के इंटीरियर को, मगर इसको मेंटेन करना भी बड़ा मुश्किल है। उसके बाद डिजिटल क्लाइमेट कंट्रोल है और एलसीडी बहुत अच्छी है एज़ कम्पेयर टू किया। इसकी परफॉर्मेंस बहुत बेटर है, कहीं लैग नहीं करती और इसकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। मगर मुझे सिर्फ एक चीज़ का एतराज़ है कि एलसीडी की भी इनको प्रॉपर एक प्लेसमेंट बनानी चाहिए थी, बस सामने लगा दी है, क्योंकि ड्राइवर के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है ड्राइविंग करते हुए, उसका ध्यान ख़राब होता है। उसके बाद गैस की
गियर की बात की तो गियर में भी इन्होंने सामने दरमियान में एक ब्लैक पियानो का इस्तेमाल किया हुआ है। और इसमें पार्किंग है, रिवर्स है और ये गाड़ी मैनुअल में भी चलती है। ठीक है, उसके बाद ये इसका पार्किंग का फ़ीचर है, ये इसके स्पोर्ट्स मोड आ गए, ये डाउन हिल असिस्ट और ये ऑटो होल्ड है। मुझे फ़ीचर लगा जो कि बड़ी-बड़ी गाड़ियों में भी नहीं है, वो है वायरलेस चार्जर, जो कि एक बहुत अच्छा फ़ीचर है। यहाँ पर आप छोटी-मोटी चीज़ें रख सकते हैं, ये 2 ग्लास होल्डर आ गए। उसके बाद इसका डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड की स्पेस अच्छी खासी इसकी बड़ी स्पेस है और इसके अंदर कूल बॉक्स भी दिया गया है। कूल बॉक्स का फ़ीचर इस तरह है कि अगर आपने कोई चीज़ ठंडी करने की रखी है, तो उसके टेम्परेचर को मेंटेन रखेगी, इतना ख़ास नहीं है ये। उसके बाद डैशबोर्ड में लेदर की स्टिचिंग हुई है, जो कि गाड़ी के लुक को बहुत ज़्यादा प्रीमियम दिखाती है। उसके प्लास्टिक को बहुत अच्छी तरह इस्तेमाल किया हुआ है, इन्होंने हल्का प्लास्टिक इस्तेमाल नहीं किया। उसके बाद अगर मैं जो चीज़ मेन देख रहा हूँ गाड़ी के अंदर, वो है ये सिल्वर कलर की लाइन्स। ये आपको एसी के वेंट्स पे भी, ड्राइवर पैसेंजर एलसीडी पर भी ये गाड़ी के लुक को बहुत ज़्यादा प्रीमियम दिखाती है। अगर हम इसकी मिड वेरिएंट की बात करें तो मिड वेरिएंट में हमें इसकी फैब्रिक की सीट्स मिलती हैं जिनकी कुशनिंग बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। और अगर इसकी फुल ऑप्शन की बात की जाए तो उसमें हमें लेदर की सीट्स मिलती हैं। उसके बाद जो इसका ये जो पैनोरामिक सनरूफ है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और इन्होंने टिंटेड दिया हुआ है। उसके बाद ये इसकी 2 लाइट्स आ गई जिनकी बीम अच्छी खासी है। उसके बाद यहाँ पर ग्लास होल्डर, यहाँ पे अपनी ग्लासेस वगैरह रख सकते हैं आप। उसके बाद ये आपका आ गया बैक व्यू। उसके बाद हम देखा जाए तो इधर आते हैं, इधर आके हमें ये नज़र आते हैं इसके कंट्रोल, पीछे के शीशे के कंट्रोल हैं और ये 2 आगे के शीशों के, जो आपका ड्राइविंग साइड वाले शीशे का कंट्रोल है वो ऑटो है। यहाँ पर गाड़ी को बंद और खोल भी सकते हैं और ये आपके साइड मिरर के सारे कंट्रोल हैं। और अगर डोर हैंडल्स की बात की जाए तो वो भी इन्होंने सिल्वर की बैजिंग में दिए हैं जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। और इसके स्पीकर्स उन्होंने डोर में दिए हैं जो बिल्कुल हैंडल के साथ हैं। इसकी सीटिंग कैपेसिटी की बात की जाए, इसकी लेग स्पेस अच्छी खासी है। जैसे कि मैं अपनी हाइट की बात करूँ, मेरी हाइट 6 फीट है और मैं बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होकर बैठा हूँ और उसकी जो सीटिंग पोस्चर है यानी कि इसका जो कुशनिंग है वो भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। और ये बैक पे एयर वेंट्स भी दिए हुए हैं बैक पैसेंजर्स के लिए। उसके बाद यहाँ पर 2 अडल्ट्स पर ईज़िली बैठ सकते हैं। 5वें अडल्ट के लिए थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ है, मगर अगर वो बच्चा है तो वो एडजस्ट कर लेगा। उसके बाद यहाँ पर उन्होंने पिछली सीट से कंट्रोल भी दिए हुए हैं कि आप पिछली हुड को भी अपनी हाइट के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। और इस गाड़ी में जो इंजन दिया जाता है वो है 2000 सीसी नेचुरल एस्पायरेटरी इंजन। आप ये देख सकते हैं इंजन कम्प्लीटली सील्ड है, इसमें कोई भी आपको ओपन वायरिंग नज़र नहीं आएगी। अगर हम अब थोड़ा सा कैमरा नीचे करें तो हमें नज़र आती है एक शीट जो कि इंजन को प्रोटेक्ट करती है मड से और कीचड़ वगैरह से। और अगर बोनट के फ्रंट की बात की जाए तो एक नंदा दिया गया है जो कि कंपनी फिटेड है, जो कि गाड़ी के बोनट को हीट से प्रोटेक्ट करता है। गाड़ी एक हैंडसम बूट स्पेस भी ऑफ़र करती है, जिसके अंदर 2 बड़े बैग और एक छोटा बैग आराम से आ सकता है। और अगर इसकी बात की जाए तो नीचे 18 इंच का स्टेपनी दी गई है, जो अलॉयडिंग के साथ है। अमूमन गाड़ियों में देखा जाता है कि स्टेपनी का साइज़ भी छोटा होता है, उसके अंदर रिम नहीं होता, मगर इस गाड़ी ने जो टायर ऑफ़र किए हैं, उसमें ही इन्होंने स्टेपनी भी ऑफ़र की है विद रिम्स। और ये इसका पाना वगैरह पड़ा हुआ है और बाकी एक्सेसरीज़ हैं। और ये गाड़ी में एक सेपरेटर भी दिया गया है जो कि आप सामान रखने के बाद सेपरेटर को आगे लगा सकते हैं। गाड़ी की हम की बात करें तो उसके ऊपर मैंने टीपीयू का की कवर चढ़ाया हुआ है। बेसिकली ये गाड़ी खोलने और बंद करने के फीचर हैं और ये गाड़ी की जो डिक्की है यानी बूट स्पेस जो काफ़ी अच्छी है, उसको खोलने का एक फ़ीचर है। ये सिंपल सी इसकी की है। दिस इज़ अ कंप्लीट रिव्यू एंड कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू ऑफ Hyundai Tucson 2024 मॉडल FWD GLS स्पोर्ट। अगर आप मज़ीद इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चाहते हैं गाड़ियों के मुतालिक तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।